अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं शाहिद मसूर एक और नए व्लॉग के साथ। बाज़ जो दुख होते हैं वो बड़े इज्तिमाई होते हैं। आजकल आप देखें पूरी कौम जो है वो बिजली के बिलों और जो यूनिट के रेट्स हैं और जो टैक्सेस हैं उसकी वजह से बड़ी परेशान है। हर रोज़ एक खबर सुनने को ये मिलती है कि बिजली के बिलों में इजाफा कर दिया गया है। आज यूनिट इतने का हो गया, फिर कल इतने का हो गया, परसों इतने का हो गया। और दुनिया भर में लोग जानते हैं कि बिजली और पेट्रोल ये दो चीज़ें ऐसी हैं कि जिनके अगर रेट्स बढ़ते चले जाएं तो फिर हर चीज़ के रेट्स बढ़ जाते हैं और महंगाई जो है वो कहीं से कहीं पहुंच जाती है। ऐसा पाकिस्तान में मुस्तकिल यानी तवातुर के साथ गुज़श्ता कई सालों से हो रहा है। इसमें अगर आप किसी को बार बार ये एहसास दिलाएं ना हर 2 मिनट बाद कि देखो तुम्हारा दुख ये है, देखो तुम्हारा मसला ये है, देखो तुम इस प्रॉब्लम में हो, तो ये और ज़्यादा तकलीफ दे हो जाता है। मैं यहाँ पर उस रिंगटोन खिताब की बात करना चाह रहा हूँ। मैं बड़ा गैर सियासी सा आदमी हूँ और मेरा कोई सियासी मफाद नहीं है, बल्कि मैं चाहता हूँ कि पाकिस्तान में जो भी हुकूमत करे, जो भी लोग हुक्मरान हों या जो भी सियासी पार्टियाँ हैं वो इस मुल्क के मफाद के लिए काम करें, इस मुल्क के अवाम के मफाद के लिए काम करें और हम उनका जो है शाना बशाना उनके दोस्तों बाजू बनकर काम करें। एक खिताब आप सुनते रहे रिंग टोन पर। ये पाकिस्तान की तारीख में, शायद दुनिया में भी ऐसा बहुत कम हुआ, पाकिस्तान की तारीख में हुआ कि हर टेलीफोन कॉल के साथ आपको ये याद दिलाया गया कि बिजली के रेट्स बहुत ज्यादा हैं, आपका मसला ये है। यानी किसी के जख्मों पर बार बार मरहम छिड़कना, न जाने किसका मशवरा था। बाज़ औक़ात कहते हैं कि शाह से ज्यादा शाह के जो है वो जो वफादार होते हैं ना वो ज्यादा क़यामत ढाते हैं। और शाह से ज़्यादा जो शाह के वफादार थे उन्होंने शायद इस नौयत के मशवरे दिए। और हैरत की बात यह है और हैरत के साथ अफसोस की बात भी है कि जिन लोगों ने स्क्रिप्ट लिखा, जिन्होंने रिकॉर्ड किया, जिन्होंने मशवरा दिया, जिन्होंने अप्रूवल दिया, उन्हें ये नहीं पता कि कराची इलेक्ट्रिक सप्लाईज कॉरपोरेशन को ख़त्म हुए दिहाइयाँ गुजर गई हैं। और तस्करा ये हुआ कि कराची इलेक्ट्रिक सप्लाईज कॉरपोरेशन के जो सारिफीन हैं उनके लिए भी 3 महीने का रिलीफ दिया गया है। यानी 7 रुपये 16 पैसे का रिलीफ, यानी जो इजाफा किया गया वो उन लोगों को दिया गया कि जो 200 यूनिट से कम वाले थे, उन्हें 7 रुपये 16 पैसे के इजाफे का 3 महीने तक रिलीफ दिया गया। उन्हें बार बार ये बताया गया कि 3 महीने बाद तुम्हारे यहाँ यूनिट में 7 रुपये 16 पैसे का मजीद इजाफा हो जाएगा। इसमें मशवरा देने वाले भी और मशवरे पर अमल करने वालों को भी ये सोचना चाहिए कि कौम इस वक्त किन मसाइल का शिकार है। और सियासी तौर पर अगर आप लोगों को ये एहसास बार बार दिलाएंगे कि लोगों के मसाइल जो हैं उन पर भी आप सियासी फ़वाइद हासिल कर रहे हैं, तो फिर लोग जो हैं वो आपके वोटर नहीं रहेंगे। कोशिश कीजिए कि लोगों के असल दुख को, दर्द को समझें, मसाइल को समझें। खासकर वो लोग जिन्हें ये एहसास हुआ कि मसाइल हल करने वालों को ये नहीं पता कि कौन सा इदारा कराची में और कौन सा इदारा पाकिस्तान में इलेक्ट्रिक सप्लाई कर रहा है और कौन सा इदारा जो है वो बिजली की तहसील के साथ साथ जनरेशन भी कर रहा है। कि इलेक्ट्रिक और KESC में बहुत फ़र्क है। KESC एक कॉरपोरेशन थी और वो बहुत पहले ख़त्म हो चुकी है। लिहाजा करोड़ों रुपया खर्च करके रिंग टोन्स पर लोगों को ये एहसास ना दिलाइए कि तुम्हारे ज़ख्म ये हैं और मरहम हम छिड़क रहे हैं। बहुत शुक्रिया।